एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। मैं हूँ अपने गांव। हम लोग आ गए थे कल एंड हमारे यहाँ गांव में पूजा, तो मैं आप लोग को भी दिखाती हूँ पूरा। सबसे पहले हम सारे मंदिर में पूजा करवा रहे हैं। सबसे पहले पूजा होगी हमारे घर के मंदिर में, घर के अंदर, तो आप लोग को भी दिखाती हूँ। लाइट अभी ऑन नहीं है। ये हमारे गाँव का मंदिर है। यहाँ पे अंदर वाले भगवान जी को लेडीज़ नहीं देख सकते। आई डोंट नो वाई, बट ऐसा कुछ रिचुअल है। पक सिंह हाय। गांव में धूप बहुत तेज है लिटरली। अब हम जा रहे हैं देवी थान मंदिर और वहाँ पे भी पूजा है। फिर हम जाएंगे सारे गांव के मंदिर में। यहाँ पे नव्या डॉन को देखिए। नवू, आप क्या कर रहे हो? कैसा लग रहा है आपको गांव में आकर? बहुत अच्छा, हमारा गांव तो बहुत सुंदर है। देखो सब कितनी अच्छी हरियाली हो रही है। हाँ, और गांव में आकर इतना अच्छा लग रहा है, मतलब एकदम शांति है इधर, पीस है ना। देखो मैं मौसम देखो। हमारा देवी थान मंदिर एंड यहाँ पे हम लोग करवा रहे हैं पूजा। कोई फिल्टर की जरूरत नहीं है। अच्छा को नाना छोटो जागर बेटी। अच्छा दागा लगाइने यहाँ पे हमें कोई लोग मिलते हैं तो उनसे कैसे मिलते हैं आप लोगों ने देखा होगा। और मतलब गांव एक इमोशन है यार, यहाँ हम बचपन से जुड़े हैं और मेरे लिए तो बहुत इमोशनल भी है एंड मेमोरेबल भी है दिस प्लेस। एंड हम लोग आ गए मंदिर एंड मेरे पीछे मंदिर है। बढ़िया टाइम लगा लो। कैसा लग रहा है आपको पंडित जी? बहुत अच्छा लग रहा है मंदिर में आके। योग ध्यान में बैठने जा रहे हैं, हमें डिस्टर्ब ना करें तो करके हम अभी ध्यान करेंगे महादेव का। शंभो शंभो, हर हर महादेव। ये हमारे गांव के एकदम साक्षात शिव जी है यहाँ पे, एकदम साक्षात। पंडित जी यहाँ पे झाड़ू लगाने लग गए गाइस। लुक एट द पंडित जी। हाय पंडित जी। हेलो, ये मॉडर्न पंडित जी है, पूजा भी कराते हैं, झाड़ू भी लगाते हैं, सब लग तो आप पूरे ही पंडित जी रहे हो वैसे, नो डाउट। यस। हाथ कर असदुल्ली के लिए हाथ इसलिए थोड़ा करूंगा। हाथ कर असदुल्ली के लिए हाथ इसलिए थोड़ा करूंगा। अभी मैं यहाँ पे बैठी हूँ और मैं आप लोग को सामने का व्यू दिखाती हूँ। माय गॉड, भागो, चूड़ी वाले अंकल आ गए। भागो, मैं और नवू जा रही क्योंकि चूड़ी वाले अंकल आए। भागो।